ये फोन बनाया गया था बस अली एक्सप्रेस के पार्ट्स के साथ। लेकिन आप में से कईयों ने पूछा कि क्या मैं इसे iOS 18 के नए कैलिब्रेशन के साथ कैलिब्रेट कर सकता हूं या नहीं। इसे बस पता चला है कि हमने बैटरी, कैमरा और डिस्प्ले को चेंज किया है क्योंकि इसकी फेस आईडी मदरबोर्ड के साथ करस्पॉन्ड करती है। चलो देखते हैं आगे क्या होता है। उम्मीद है एक पार्ट तो पैर हो जाएगा। जैसा कि मुझे लॉन्ग वीडियो में पता चला, सिर्फ रेयर कैमरा यहाँ ओरिजिनल है। देखते हैं क्या होता है। तो देखने पर पता चलता है डिस्प्ले पैर नहीं हो रहा, बैटरी भी पैर नहीं हो रहा, कैमरा पैर नहीं कर सकता क्योंकि उसका लाइडार उसके साथ सीरियलाइज्ड है और ये फोन के साथ नहीं आया, इसलिए एप्पल तुम्हें इसे कैलिब्रेट करने नहीं देगा।